आलू बुखारे की चटनी बना रहे हैं जो बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। अगर ये आपको पसंद आए तो घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चले आए बनाना शुरू करते हैं। आलू बुखारे की चटनी बनाने के लिए हमने सबसे पहले 1 कप चीनी ली है और 1 कप पानी लेंगे। और इसे चूल्हे पे पका लेंगे। ये देखिए हमारी चीनी अच्छे तरीके से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें सॉल्ट ऐड कर लेंगे। 1 टीस्पून सॉल्ट लेंगे। और रेड चिली ऐड कर लेंगे। लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून। और 5 छोटी इलायची। और एक बड़ी इलायची के दाना। बड़ी इलायची के दाने। ये देखिए हमने 100 ग्राम आलू बुखारा लिया है। हमने अच्छा वाला आलू बुखारा लिया है। 1 घंटा पहले इसको भिगो के रख दिया था। अब हम इसे पैन में डाल देंगे। शीरे में डाल देंगे इसको। ये देखिए अब हम इसे शीरे में से डाल देंगे। इसको अच्छे तरीके से पका लेंगे। तकरीबन हम इसको आधा घंटा पका लेंगे। ये देखिए हमने बादाम लिया है और नारियल लिया और चारे मगज लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसको डिश आउट कर लेंगे अच्छे तरीके से मिक्स करके। ये देखें हमारी चटनी रेडी हो चुकी है। देखिए कितनी ज़बरदस्त बन गई है। इट्स लुकिंग सो ब्यूटीफुल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।